हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। ठंड के दिन चल रहे हैं और इन दिनों में शरीर को अंदर से गर्म रखने के लिए आज हम एक मुद्रा और कपालभाति क्रिया करने जा रहे हैं। तो मुद्रा आपको प्रैक्टिस करना है सूर्य मुद्रा, जिसमें आपको रिंग फिंगर को थंब के बेस पर टच करना है और थंब से हल्का सा टच करना है मिडिल पार्ट को रिंग फिंगर के। इस प्रकार सूर्य मुद्रा बनती है। घुटनों पर रखें, स्पाइन सीधी रखें, फेस रिलैक्स। और इसी के साथ हम करने वाले हैं कपालभाति क्रिया, जिसमें आपको पेट से श्वास बाहर फेंकनी है जर्क देते हुए। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार जर्क दिए जा रहे हैं। तो इस प्रकार आपको अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग जर्क देना है। आप 1 सेकेंड में 1 टाइम भी दे सकते हैं यदि आपकी प्रैक्टिस है कपालभाति क्रिया में, और प्रैक्टिस नहीं है तो 2 से 3 सेकेंड में 1 टाइम जर्क दीजिए। इस प्रकार सूर्य मुद्रा को कपालभाति के साथ ठंड के दिनों में प्रैक्टिस करने से आपके शरीर में अंदर से गर्मी आती है और जो बार बार कफ, कोल्ड, फीवर होता है वह भी आपका होना बंद हो जाता है। इम्यूनिटी डेवलप होती है अंदर से, क्योंकि सीजनल सर्दी खांसी बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। बस अब आप अपने दोनों हाथों को रब करें और रब करके गर्म करके आँखों पर लगाएं और आँखों पर लगाकर आँखों को गर्मी दें हथेली से और रिलैक्स हो जाएं। आपको 10 मिनट प्रैक्टिस करना है।